الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه وذرياته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد قابل احترام بزرگوں عزیز دوستوں اور ساتھیوں اللہ تعالی نے ارشاد فرمایا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم واللہ غفور الرحیم اے پیغمبر آپ کہہ دیجئے کہ اے لوگوں اگر تم اللہ سے محبت رکھتے ہو تو میرا اتباع کرو میری پیروی کرو اللہ تعالیٰ تم سے محبت فرمائے گا اور تمہاری مغفرت فرمائے گا تمہارے گناہوں کو معاف فرمائے گا اور اللہ تعالیٰ بہت بخشنے والا بڑا رحم فرمانے والا ہے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا تقاضا ہے آپ کا اتباع، آپ کی پیروی، آپ کی سنتوں کو اختیار کرنا۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما حضرت عمر کے صاحبزادے ہیں، ان کے اندر اتباع سنت کا ایسا شوق تھا کہ حضور کے ہر عمل کی نقل برکت حاصل کرنے کے لیے کرتے تھے، یہاں تک کہ ان کا مزاج ایسا ہو گیا تھا کہ کہیں راستے سے گزرتے تو بعض وقت ایسے کام کرتے جن کی کوئی ضرورت نہ ہوتی۔ مثلا کسی راستے سے گزرے تو ایک جگہ بظاہر قضاء حاجت کے لیے گئے، حالانکہ ان کو کوئی حاجت نہیں تھی، تو ان سے کسی نے پوچھا تو کہنے لگے مجھے حاجت تو نہیں تھی مگر ایک مرتبہ سفر سے گزرتے ہوئے یہاں پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قضاء حاجت کے لیے تشریف لے گئے تھے تو میں بھی اتباع کے جذبے سے جا کر آیا ہوں۔ تو اتنا ان کا شوق تھا، ذوق تھا اتباع سنت کا۔ ہمارے حضرت محی السنہ مولانا شاہ برار الحق صاحب رحمۃ اللہ علیہ حضرت فرمایا کرتے تھے کہ اگر کچھ سنتوں پر عمل کی ہمت نہیں ہو رہی ہے ماحول اور معاشرے کی وجہ سے، اپنی کمزوری کی وجہ سے، تو کم سے کم ان سنتوں کا اہتمام شروع کر دو جن سنتوں پر عمل کرنے میں ماحول، معاشرہ یا نفس کی کوئی بڑی رکاوٹ نہیں۔ جیسے داڑھی رکھنے کی ہمت نہیں ہو رہی ہے، حالانکہ اس کو رکھنا اہم ہے لیکن کسی وجہ سے نہیں ہو رہی ہے، تو ان سنتوں پر تو عمل شروع کر دو جن پر عمل کرنے میں کوئی رکاوٹ نہیں ہے۔ مثلا کھانے کی سنتوں پر عمل کا اہتمام کرو، سونے کی سنتوں پر عمل کا اہتمام کرو، مسجد میں داخل ہونے نکلنے کی سنتوں پر عمل کا اہتمام کرو۔ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے جو لوگ عبادتوں میں بھی سنت کا اہتمام نہیں کرتے ان پر سخت نکیر فرمائی ہے کہ یہ بڑی حماقت کی بات ہے کہ نماز پڑھو اور نماز میں سنتوں کا اہتمام نہ کرو، تو ان سب چیزوں میں سنتوں کا اہتمام کریں۔
खाने की सुन्नतें हैं, सोने की सुन्नतें हैं, मस्जिद जाने मस्जिद से निकलने की सुन्नतें हैं। हजरत फरमाया करते थे कि लोग अपने मकाम पर मश्क नहीं करते, तो हरमैन शरीफैन पहुंच जाते हैं, वहां भी सुन्नत के मुताबिक मस्जिद में दाखिले की तौफीक नहीं होती। मस्जिद में दाखिल हो तो बिस्मिल्लाह पढ़ना है, दरूद शरीफ पढ़ना है, दुआ पढ़ना है, बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह, अल्लाहुम्मा इफ्तहली अबवाब रहमतिक, सीधा पैर पहले रखना है, मस्जिद से निकलते वक्त बायां पैर पहले निकालना है, जूता चप्पल पहनने में सीधे पैर से इब्तदा करना है, निकालने में बाएं पैर से इब्तदा करना है। देखने में छोटी छोटी सुन्नतें हैं, सुनने आदिया कहलाती हैं, यानी वो आदतें जो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की थी, मगर हुजूर पाक की आदतों की नकल उन सुन्नतों के इत्तबा में भी बहुत बरकत, बहुत नूर, बहुत असर। चुनाचे बहुत से लोगों की जिंदगियों में बड़ी तब्दीलियां पैदा हो गईं जब उन्होंने खुलूस और मोहब्बत के साथ इन सुन्नतों का एहतमाम शुरू किया। इसलिए इनको मामूली नहीं समझना चाहिए और इनका एहतमाम करना चाहिए, इनसे बहुत फायदा होता है, नफा होता है। नफा फौरी जाहिर नहीं होता मगर होता जरूर है। हजरत मिसाल दिया करते थे कि बे विटामिन की गोली डॉक्टर एक महीना खाने के लिए कहे, आदमी दो चार पांच खाकर छोड़ दे के कुछ फर्क नहीं नजर आ रहा है तो वाकई नजर नहीं आएगा, लेकिन वो जब 20-25 दिन पूरे करेगा तो उसको असर महसूस होगा कि वाकई इस दवा से फायदा हो रहा है, बदन में ताकत और कुव्वत महसूस हो रही है। ऐसे ही आदमी जब मुसलसल एहतमाम करता है तो उसका नूर उसको जरूर हासिल होता है। अलबत्ता बड़े गुनाहों से बचने का एहतमाम बहुत जरूरी है, वरना ताअतों का नूर जाय हो जाता है। तो गर्ज ये कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का तकाजा है आपका इत्तबा, आपकी नकल, और जिन चीजों में आदमी एहतमाम कर सके जरूर एहतमाम करे, सुन्नत समझ कर एहतमाम करे और सुनन आदिया का भी एहतमाम करे। इबादात में तो ज्यादा अहमियत है सुन्नतों की, सुन्नतों के एहतमाम की। फिर ये बात भी समझ लेने की है कि भाई असल जो सुन्नत है वो है हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लाए हुए दीन पर एतमाद, आपसे इश्क, आपके लाए हुए तरीके से इश्क, दिल में दिमाग में यह हो कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लाया हुआ तरीका, उससे बेहतर कोई तरीका नहीं है। अगर आदमी अपने अमल में कोताह भी हो तब भी आदमी का अकीदा और फिक्र सही हो, यह सबसे बड़ी सुन्नत है। मसलन यह है कि आदमी दाढ़ी नहीं रख सक रहा है मगर दाढ़ी की अजमत उसके दिल में हो, दाढ़ी की अजमत उसके दिल में हो, अजमत निकल जाएगी, ईमान निकल जाएगा। फिर दीन की छोटी से छोटी बात हो उस पर अमल न करने से आदमी काफिर नहीं होता, लेकिन उसका इस्तेहजा, उसका मजाक उड़ाने, उसका इस्तिख़फ़ाफ़ करने से बसा औकात आदमी दीन से निकल जाता है, पूरी तरह बाहर हो जाता है दीन से। इकबाल थे, शायर थे, फलसफी थे, उस जमाने में जाके लंदन में विलायत कहा जाता था, वहां पढ़ के आए थे, अंग्रेजों के माहौल में पढ़ के आए थे। अगरचे चेहरे पर दाढ़ी नहीं थी मगर दिल और दिमाग पक्के मुसलमान थे, बहुत जबरदस्त अंदर से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बड़ी मोहब्बत थी उनके दिल के अंदर, बहुत इश्क था और हुजूर के लाए हुए तरीके पर पूरा यकीन, पूरा वसूख। आज हम देख रहे हैं, अफसोस की बात है कि मुसलमानों के अंदर ऐसे लोग पैदा हो रहे हैं जो मर्दम शुमारी के खाने में मुसलमान हैं मगर उनके दिल में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लाए हुए दीन की, शरीयत की अजमत बाकी नहीं रही। न सिर्फ अमल में कोताह हो गए बल्कि उनकी फिक्र भी बिगड़ गई है, यह ईमान के लिए खतरनाक चीज, खतरनाक चीज। एक वाकया बाज मौजूआत के जिम्न में कभी कभी अर्ज करता हूं कि बहुत बरसों पहले की बात है, एक
नौजवान आलिम दिल्ली से हैदराबाद का सफर कर रहे थे और एयर कंडीशन डब्बे में थे, तो एक गैर मुस्लिम ने एतराज शुरू किया इस्लाम और मुसलमानों पर। मसलन उसने कहा कि मुसलमान जो हैं वो पढ़े लिखे नहीं होते। फिर इसी तरह उसने और एतराज शुरू किए। उसने ये एतराज शुरू किया कि मुसलमान कई कई शादियां करते हैं। तो वो आलिम दीन जवाब दे रहे थे, वो तेलुगु बोलने वाला था। एक लड़की थी जो कपड़े तो ठीक ठाक पहने हुई थी मगर पर्दा अर्दा नहीं था कुछ भी, और गैर मुस्लिम मालूम हो रही थी, और आम से शर्ट शलवार पहन के बगैर सर पे ओढ़े हुए किताब पढ़ रही थी। देख के लगता था कोई गैर मुस्लिम लड़की है, तो वो किताब पढ़ रही थी। जब इन दोनों की गुफ्तगू सुनी तो उस लड़की ने इनकी तरफ तवज्जो की और बात में इनके शामिल हो गई और इनसे कहने लगी कि आप इजाजत दें तो मैं बात करूं। उन्होंने कहा ठीक है बोलो आप भी। तो फिर उसके बाद उसने बोलना शुरू किया, और उसको अंग्रेजी भी आती थी और तेलुगु भी आती थी, तेलुगु इलाके ही की थी वो। तो उसने उस गैर मुस्लिम शख्स से गुफ्तगू शुरू की और फिर उसको ऐसे मुस्कित जवाबात दिए, मुंह बंद कर देने वाले जवाबात के कुछ पूछिए मत। उसने जब ये कहा कि मुसलमान कई कई शादियां करते हैं, तो उसने कहा कि ये बात जो मुसलमानों के मुतालिक तुम कहते हो वो सही नहीं है। और फिर उसके बाद उसने पूछा कि तुम्हारे मुसलमान दोस्त कितने हैं जो बचपन से दोस्त हैं और गैर मुस्लिम दोस्त कितने हैं। तो उसने बताया कि मुसलमान दोस्त 5-10 हैं, गिने उसने कुछ नाम बताए। जो गैर मुस्लिम दोस्त थे उसने कहा वो तो बहुत हैं मेरे जो बचपन से मेरे दोस्त हैं, मेरे साथी हैं। उसने कहा कि तुम मुसलमान दोस्तों में उन दोस्तों के नाम बताओ जो शराब पीने में और दूसरी हरकतों में तुम्हारे साथ आते हैं। तो उसने कहा कि नहीं, उनमें से तो कोई इन चीजों में हमारे साथ नहीं आता। उसने कहा अच्छा, जो तुम्हारे मुसलमान दोस्त हैं, फिर उसने पूछा कि जो तुम्हारे मुसलमान दोस्त हैं उसमें से कितने हैं जिन्होंने 2 शादियां की हैं। तो उसने कहा कि उनमें से तो कोई नहीं है। उनके बाप कितने हैं, उनमें से कितनों के बाप ऐसे हैं जिन्होंने 2 शादियां की हैं। तो उसने कहा कि नहीं, उनमें भी नहीं है। उसने कहा अच्छा, तुम देखो सही सही बताना बिल्कुल कि तुम्हारे ये मुसलमान दोस्त तो ना इन चीजों में आते हैं ना इन्होंने 2 शादियां की हैं। जो तुम्हारे गैर मुस्लिम दोस्त हैं उन दोस्तों को तो नहीं गिन सकते तुम, लेकिन उन दोस्तों में से सिर्फ उन लोगों के नाम गिन के बताओ मुझे जो एक औरत के अलावा किसी से ताल्लुक नहीं रखते। तुम सही सही बताओ और उन दोस्तों के नाम बताओ जिनके एक से ज्यादा औरतों से नाजायज ताल्लुकात नहीं है, उनको गिन सकते हो तो बताओ। तो बस इधर उधर भागने लगा वो बहुत। फिर उसने रास्त उस पर भी हमला किया अच्छे अंदाज से कि तुम अपने मुतालिक भी बता दो कि तुम्हारा अपनी बीवी के अलावा किसी से कोई ताल्लुक नहीं है। तो बस चेहरा लाल पीला हो गया उसका, मगर जवाब नहीं दे सका वो। फिर उसके बाद उस लड़की ने कहना शुरू किया कि तुम लोग गलत कहते हो, मुसलमान जितनी दूसरी शादियां करते हैं उससे कहीं ज्यादा तुम नाजायज ताल्लुकात रखते हो, दाश्ता और रखेल रखते हो, और उल्टा मुसलमानों को बुरा भला कहते हो। और फिर तुम उन औरतों को ना बीवी की इज्जत देते हो ना बीवी का हक देते हो। अगर उनसे औलाद हो गई तो उनको बाप का नाम नहीं मिलता, उनको बाप के मीरास में तरका नहीं मिलता। अगर मुसलमान एक से ज्यादा शादियां करता भी है तो बीवी को शौहर का नाम मिलता है, मुआशरे में इज्जत मिलती है, और मीरास में उसको हिस्सा मिलता है, उसकी औलाद को बाप का नाम मिलता है, औलाद को हिस्सा मिलता है। अब उसने ऐसी गुफ्तगू की कुछ पूछिए मत। अब उसके बाद में ये मालूम हुआ कि वो लड़की मुसलमान थी, तो वो कहीं दिल्ली में काम करती थी, बजाहिर अंग्रेजी तालीम पाई हुई थी, उसके जिस्म पर बुर्का तो क्या ओढ़नी भी नहीं थी, मगर उसका दिल मुसलमान था, दिमाग मुसलमान था। आज हमारी नस्ल की फिक्र करने की जरूरत है। जैसे ये वाकया मेरे आपके लिए खुशी का जरिया है, मगर बहुत अफसोस की बात यह है कि अब इसके बरअक्स नमूने मेरे आपके घरों में ज्यादा हैं, इसके उल्टे नमूने ज्यादा हैं। वो लड़की जिसके सर पे दुपट्टा नहीं है मगर उसके दिल में हुजूर के लाए हुए तरीके के मुतालिक ये एतकाद है, वो मुसलमान है।
और वो औरत जो अपना बुर्का निकाल दे, जो इस्लामी कानून कबूल करना ना चाहे, जो इस्लामी कवानीन को जुल्म समझे, वो बेईमान है। और ऐसे बेईमान हमारे घरों में परवरिश पा रहे हैं, हमें अफसोस करने की बात है, गौर करने की जरूरत है। हमारे मुल्क की सदर जमहूरियां थी प्रतिभा पाटिल, पूरे 5 साल उन्होंने दौरे सदारत की तकमील की। पूरे दौरे सदारत की तस्वीरें देख लीजिए, उनकी आस्तीनें यहां तक थी ब्लाउज की, हाथ के गट्टों तक, उनका पेट पीठ नजर आने का कोई सवाल नहीं था, पैर के टखनों से नीचे तक उनकी साड़ी थी, सर पे से कभी दुपट्टा और पल्लो नहीं हटा उनकी साड़ी का, चाहे किसी सरकारी तकरीब में हो, सिर्फ चेहरा, सिर्फ हाथ और पैर, इसके सिवा कुछ नजर नहीं आया। यही इस्लामी हिजाब है, यही इस्लामी लिबास है। और एक मरतबा ऐसा हुआ कि पड़ोस के मुल्क से लड़कियों का वफद आया, खवातीन का, और वो हमारी इस मुल्क की सदर जमहूरिया से मिला, वो मुल्क मुसलमानों का कहलाता है। लेकिन जब दोनों के तकाबुल में दोनों की तस्वीरें देखी जाएं तो हमारा सर शर्म से झुक जाए। इस मुल्क की सदर जमहूरिया इस भरपूर लिबास में थी और वो लड़कियां हयासोज लिबास पहनी हुई थी, नीम बरहना लिबास पहनी हुई थी। तो असल चीज तो यह है, हर छोटी से छोटी सुन्नत की भी अहमियत है, दाढ़ी की भी अहमियत है, खाने सोने की हर सुन्नत की अहमियत है, लेकिन सबसे बड़ी सुन्नत हुजूर की लाई हुई शरीयत और सुन्नत और दीन पर एतकाद, वो अगर नहीं है तो फिर ईमान नहीं है, कहां ईमान। हमारे मुआशरे में इस वक्त जो हालात हैं वो फिक्री गुमराही के हैं और वो बहुत खतरनाक है। इसी वजह से इन हालात में हिकमत के साथ काम करने की जरूरत है, उम्मत को जोड़ने की जरूरत है, अपनी इनफिरादी जिंदगी में भी सुन्नतों का एहतमाम, अपने घरों में सुन्नत वाले कल्चर का एहतमाम। हमारी मुआशरत, हमारी तहजीब, हमारी सकाफत, हमारा लिबास पहनना ओढ़ना वो सुन्नत वाला, यानी जो मिजाज हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया। सुन्नत का मतलब ये नहीं होता कि जैसे मुसलमान सिर्फ कुर्ता पाजामा ही पहने तो ही सुन्नत है। उसूल हैं जो शरीयत ने दिए हैं, लिबास ढीला ढाला हो, लिबास नेक लोगों का समझा जाता हो, फासिक फाजिर लोगों का ना हो, बेहया किस्म के लोगों का ना हो। तो हमारी औरतों को भी ऐसी ही हिदायत हैं कि हमारी औरतें ऐसा लिबास पहने, बाकी नए नए अंदाज अख्तियार कर सकती हैं, शरीयत ने मना नहीं किया उनको, मगर वो नए अंदाज शरीयत के हुदूद में होने चाहिए। और हमने तो अच्छे खासे लिबासों को खराब कर लिया। कई बरस पहले मुझसे कुछ नौजवान उलमा ने एक से ज्यादा मरतबा पूछा कि शरारा गरारा पहनना जायज है या नहीं है, तो मैंने उनको जवाब दिया कि क्यों नहीं, बराबर जायज है। एक दो मरतबा इससे ज्यादा हो गया, फिर बार बार वो मुझसे पूछते हैं, तो मैंने पूछा कि भाई क्या बात है। मालूम किया तो मालूम हुआ कि भाई अब जो लिबास पहना जाता है शरारा गरारा, अब वो उसमें ये पेट और पीठ नजर आने लगी है। तो मैंने कहा कि भाई ये तो मुझे नहीं मालूम था, क्योंकि हमने अपने बचपन तक जो शरारा गरारा देखा था वो शरारा गरारा भरपूर सातीर था, वो उसमें पेट पीठ नजर आने का कोई सवाल नहीं था। लेकिन आज ऐसा हो गया, अब हमारे जहन में तो वही था। मैंने एक से ज्यादा मरतबा यही जवाब दिया, मैंने कहा कि भाई उसको क्यों पूछ रहे हो, भाई कौन कहता है कि नाजायज है, शरारा गरारा उसमें क्या शुबा है, अब मेरे जहन में तो वही है जो हमने बचपन में देखा। मालूम हुआ कि भाई अब ये एक उल्टा इंकलाब पैदा हो गया है कि अब उस शरारे गरारे में भी कटिंग करके पेट दिखाया जा रहा है, पीठ दिखाई जा रही है, नीम बरहना कर दिया गया उसको, जो हमारा अच्छा खासा लिबास था, हमारा शक शलवार था, आस्तीने गायब कर दी गई है, नंगापन बेहयाई आ रही है। यह सबसे फर्ज और वाजिब के दर्जे की चीज है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कैसी सख्त बातें बयान फरमाई हैं उन औरतों के मुतालिक जो इस तरह की हरकतें करें। आप रहमत आलम हैं,
मगर आपने ऐसी औरतों को जो नीम बरहाना लिबास पहने, लिबास पहनकर भी नंगी हो, चुस्त लिबास पहने, मर्दों के सामने अपने को ज्यादा उभारें और मर्दों को अपनी तरफ मायल करें, मर्दों की तरफ मायल हो। हदीसों में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने न सिर्फ लानत फरमाई बल्कि फरमाया इलअनुहुन्ना, तुम उन पर लानत करो, वो मलऊन औरतें। ऐसी मुआशरत हमारी हो तो हम अपने घरों में भी सुन्नतों को जिंदा करें, हमारी इज्तमाई जिंदगी में भी सुन्नतों का एहतमाम हो। हर चीज मालूम करके अमल करो, अहले सुन्नत वल जमात के तरीके को मजबूत पकड़ो, इल्म हासिल करो। बेशक अहले सुन्नत के मकातिब फिक्र में इख्तलाफ है, मगर सही बात यह कि चंद चीजों में इख्तलाफ है, बहुत सारी चीजें उम्मत ऐसी कर रही है जिनमें कोई इख्तलाफ नहीं है। उलमा मुत्तफिक हैं उनके गलत होने पर, मगर उम्मत उनमें मुब्तला है, उनको कर रही है। इस वजह से एक दूसरे को गाली देने वाला अंदाज, ताने देने वाला अंदाज, ये इख्तियार न किया जाए। हजरत मुफ्ती मोहम्मद शफी साहब रहमतुल्लाह अलैह के हालात हजरत मौलाना तकी उस्मानी ने लिखे हैं और वो अलग किताब की शक्ल में भी है। मेरे वालिद, मेरे शेख और उनका मजाक व मिजाज, बिलखसूस उन नौजवान उलमा को और उन लोगों को जो दीनी बात सुनाते हैं, वो किताब और उस किताब में वो मजमून जो दावत के उसलूब से मुताल्लिक है, जरूर पढ़ना चाहिए। हिकमत के साथ, मोहब्बत के साथ, अंदर के सोच के साथ लोगों को सही बात बताना चाहिए। ऐसे तरीके जिसमें ताने हों, तंज हो, बुरे अलकाब से पुकारा जाए, एक दूसरे को चिढ़ाया जाए, इनसे उम्मत का नुकसान है, उम्मत का फायदा नहीं। और ये अर्ज करता रहता हूं कि भाई जिसे हुजूर से मोहब्बत हो तो उसे चाहिए कि हुजूर की सुन्नत को जिंदा करे और हुजूर की उम्मत को जोड़ने की फिक्र करे। बहुत से मसाइल में लोग रुजू होते हैं, उनको बताया जाता है भाई ये नहीं है, किसी के भी पास नहीं है, आप जो कर रहे हैं ये नहीं है। और अल्हम्दुलिल्लाह ये जो आम मुसलमान हैं, ये अल्हम्दुलिल्लाह मुखलिस हैं, इनके दिल में अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत है, ईमान है, मगर उनको सही इल्म नहीं मिला, सही रहबरी नहीं मिली है, सही रहनुमाई नहीं मिली है, जिसकी वजह से वो गलतियों में, गुमराहियों में मुब्तला हो गए, जहालत की वजह से। इसीलिए मैं कहता हूं कि अगर आप समेट दें, इल्म अगर हासिल हो जाए तो बस चंद चीजें रह जाएंगी इख्तलाफ की, उनमें भी भाई ठीक है, आपको जिस पर एतमाद हो उस पर अमल कर लो, खत्म। बाकी बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जिनमें कोई इख्तलाफ नहीं है, मगर उम्मत बिल्कुल दूसरे रास्ते के ऊपर जा रही है। इसलिए हमारा काम यह है कि हम उम्मत को जोड़ने की फिक्र करें, इल्म को आम करें, सुन्नत को जिंदा करें, और इख्तलाफी मसाइल पर अपनी एनर्जी और तवानाई ज्यादा सर्फ करने के बजाय जो मुत्तफ़का मसाइल हैं उनमें अपनी तवानाई, अपनी ताकत और कुव्वत लगाएं, और फिक्री और एतकादी एतबार से जो इस वक्त इर्तिदाद की हवाएं चल रही हैं और जो दीमक की तरह खा रही हैं हमारे मुआशरे को, हमारी नस्लों के लिए खतरा बनी हुई हैं, उसकी सबसे ज्यादा फिक्र करने की जरूरत है। इसलिए हुजूर की सीरत पढ़ो, हुजूर के लाए हुए दीन का पूरा इल्म हासिल करो, और ये यकीन करो कि उससे बेहतर जिंदगी गुजारने का कोई तरीका नहीं है। अल्लाह ने अपने पैगंबर के जरिए से जो तरीका दिया है वो कयामत तक के लिए है, उसमें किसी तब्दीली की जरूरत नहीं है और उससे बेहतर कोई तरीका जिंदगी गुजारने का नहीं है। अल्लाह ताला हम सबको रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्ची पक्की कामिल मोहब्बत, आपका इत्तबा नसीब फरमाए, और अल्लाह ताला हमारे आज़ा व जवारह को भी और हमारे उससे बढ़कर हमारे दिलो दिमाग को अल्लाह ताला मुसलमान बनाए, और अपनी अपने नबी की और अपने महबूब बंदों की मोहब्बत से अल्लाह हमें सरफराज फरमाए। अल्लाह ताला हमारे